ओबीसी हम लोग का जब गेट पे एंट्री किए थे तो आधार कार्ड वगैरह लेकर गए थे, लेकिन वो लोग बोले कि अगर कोई ये पेरेंट्स है तो आप लोग दे दीजिए, क्योंकि वहाँ पे लेकर दौड़ना पॉसिबल नहीं था। तो हम लोग आधार कार्ड दे दिए थे और डॉक्यूमेंट्स में लगा था मूल प्रमाण पत्र 10th का और ये 12th का, और 10th और 12th का मार्कशीट, नॉन क्रीमी लेयर, ये और जो ये कोई भी जाति प्रमाण पत्र और रेसिडेंशियल और एक आधार कार्ड का जेरॉक्स, बस।